क्या समस्या है? सर मेरे यहाँ पे 4 दिनों से बिजली नहीं आ रही। बिजली नहीं आ रही तो पावर हाउस जाओ। गई थी, वो मुझसे बोल रहे बिजली तो हम तुमको तब देंगे ना जब 10 साल पुराना बिल जमा करोगी। ओह, तो तुमने पैसे ही नहीं जमा किए? सर पैसा निकालने में बैंक गई थी, लेकिन बैंक वालों ने मुझे भगा दिया। क्यों? सर वो बोल रहे थे कि पैसे तो तब निकलेंगे ना जब बैंक में पैसे तुम जमा करोगे। चलो भागो यहाँ से, टाइम खराब कर रही हो। सर 50 रुपए भाड़ा दे देते, बिना टिकट ट्रेन से जाऊंगी तो टीटी पकड़ लेगा, फिर आप ही के पास ले आएगा। अबे यार, ये लो पकड़ो। पता नहीं सुबह सुबह किसका मुंह देख लिया था। सर एक बात बोलूं? हाँ? अब क्या है? लाइट की समस्या ना सिर्फ दिन में है, रात में नहीं। अच्छा, रात को मौसम ठंडा हो जाता होगा। नहीं सर, रात में चोरी से जला लेती हूँ।